हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल और मैं हूं राबिया। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं कुछ ऐसे टिप्स, ट्रिक्स और हैक्स जिसको फॉलो करके आप अपने फ्रिज को यानी कि अपने रेफ्रिजरेटर को हमेशा क्लीन और ऑर्गेनाइज रख सकते हो। आपके फ्रिज को ऑर्गेनाइज करना कोई एक वक्त की बात नहीं है, ये आपकी हैबिट होनी चाहिए, आपकी आदत होनी चाहिए, जिसके लिए मैं आपके साथ में कुछ रूल्स शेयर कर रही हूँ। ये रूल्स अगर आप फॉलो करोगे अपने फ्रिज में कोई भी सामान रखने के लिए तो एनी टाइम आपकी फ्रिज जो है वो क्लीन रहेगी और सुप्रीमली ऑर्गेनाइज्ड रहेगी। तो गौर से सुनिए इन सारे रूल्स को और इसको जरूर फॉलो कीजिए, इससे आपकी फ्रिज और आपकी लाइफ दोनों में बहुत ज्यादा डिफरेंस आएगा। चलिए शुरू करते हैं हमारे आज की वीडियो से। लेकिन गाइस, आगे बढ़ने से पहले आपको करना है इस वीडियो को लाइक, ताकि आप और बहुत सारे ऐसे वीडियोस देख सके। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और उनकी भी हेल्प करें और खुद की भी मदद करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बेल को टिक करके। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो से। रूल नंबर 1, आपके फ्रिज को ऑर्गेनाइज रखने के लिए सबसे पहले आपको एक माइक्रोवेव की जरूरत होगी। कुकिंग शुकिंग के लिए मैं आपको नहीं कह रही हूँ, मैं सिर्फ आपको रीहीटिंग के लिए, एकदम सिंपल सा माइक्रोवेव होता है ना, 2-2.5 हजार में भी मिल जाता है। ये मैं आपको बताती हूँ क्यों, क्योंकि हम फॉलो करते हैं रूल नंबर 2 और ये स्पेशली इंडियन, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी, ये सारे टाइप्स के जो किचन्स होते हैं, फ्रिज होते हैं, उनमें देखने को मिलती है कि जिसमें वो खाना बनाते हैं वही बर्तन में जो खाना बच जाता है उसी बर्तन को वो अपने फ्रिज में रखते हैं। वो आप ये बर्तन में नहीं रखोगे जिसमें आप खाना बनाते हो, वो आप रखोगे सेपरेट कंटेनर्स में, ठीक है। और ये कंटेनर्स होने चाहिए आपके, बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं प्लास्टिक के कंटेनर्स, वो जो माइक्रोवेबल होंगे, ठीक है। इतने आप ले सकते हो, इससे बड़े साइज में मिलते हैं वो ले सकते हो, और राउंड में नहीं लेना अगर आपकी फ्रिज छोटी है तो। कोशिश करना स्क्वायर और रेक्टेंगुलर टाइप के बॉक्स लेने के लिए, इससे आपकी बहुत ज्यादा जगह जो है वो सेव होती है। अब जो भी खाना आपका बच जाता है वो डायरेक्टली वही बर्तन रखने की जगह आप इस तरह के छोटे माइक्रोवेबल प्लास्टिक कंटेनर्स में आप उनको खाली कर लीजिए और फिर जब आपको चाहिए आप उसको रीहीट कर सकते हो, कंज्यूम कर सकते हो। इसके दो फायदे, एक तो ये कि आपकी फ्रिज में जगह अच्छी बच गई, ये बर्तन रखने की जगह आपकी फ्रिज जो है वो बिल्कुल क्लीन दिखेगी, ऑर्गेनाइज दिखेगी। दूसरा, ये बर्तन को आप सिर्फ एक ही बार हीट करोगे, दूसरी बार रीहीट नहीं होगा, तो उसको आपको साफ करने में भी इस तरीके के बर्तन को आसानी होगी। और अगर आपको इस तरीके के प्लास्टिक के कंटेनर्स पसंद नहीं है, आप अपने फ्रिज को और भी ज्यादा खूबसूरत भी दिखाना है, किसी किसी को लुक में भी बहुत ज्यादा इंटरेस्ट होता है, तो प्लास्टिक की जगह आप ग्लास के यूज कर सकते हो। स्पेशली इस तरीके के दो अगर आप ग्लास के बर्तन लेते हो, ये बोरोसिलिकेट है, इस तरीके के आप लेते हो, ये वन टाइम इन्वेस्टमेंट होता है गाइस। ये माइक्रोवेवेबल भी है, ग्लास भी है, प्लस आप इसको रीहीट कर सकते हो और इसको आप अपने फ्रिज में स्टोर कर सकते हो, फ्रीजर के लिए सेफ है और काफी ज्यादा बड़े हैं। तो जो भी खाना मेरा बच जाता है, जैसे अगर बिरयानी हो गई, पुलाव हो गया, या कोई भी ऐसी चीज जो मैं फिर से इसको रीयूज करना चाहूंगी, कंज्यूम करना चाहूंगी, तो मैं उसको इसमें निकाल के रख देती हूँ। इससे आपकी फ्रिज ऑर्गेनाइज के साथ साथ अट्रैक्टिव भी लगेगी। तो ये था आपका रूल नंबर 2। ये अगर आप फॉलो करोगे ना, 50% आपकी फ्रिज वहीं पे ऑर्गेनाइज दिखने लगेगी। इसको जरूर फॉलो, इसलिए मेरी फोरमोस्ट रूल है। तीसरा रूल है आपका, आपके पास होने चाहिए फ्रिज में रखने के लिए स्पेशल कुछ मेसन जार, कुछ जिपलॉक बैग्स और कुछ वेजिटेबल बैग्स और कुछ बास्केट। यस, मैं आपको खर्चा करने के लिए नहीं कह रही, मैं जो भी आपको बता रही हूँ चीजें बहुत ही सस्ते में मिलती है। जैसे मैंने वो कंटेनर्स बताया, आपको 100 रुपए में 3 मिलते हैं, 99 रुपीज में आपको 3 कंटेनर्स मिलते हैं। वॉश एंड रीयूज, उसको आप कितनी दफा चाहे आप उतनी दफा यूज कर सकते हो, इसलिए वो आपके पैसे वेस्ट नहीं होते, वो इन्वेस्टमेंट होता है एक तरीके का। 33 रुपीज पर जो बॉक्स है उसमें। उसके साथ साथ कुछ जिपलॉक बैग्स होते हैं, ठीक है, ये भी रीयूजेबल होते हैं, आप इसको परचेज कर सकते हो। 100 रुपए में आपको ढेर सारे जिपलॉक बैग मिल जाते हैं। और दूसरा, अगर आपके पास मेसन जार है तो वो यूज करें, वो नहीं है आपके पास में तो मेसन जार दिखने वाले ये बहुत ही सुपर्ब एयरटाइट जिपलॉक बैग्स के इस तरीके के मेसन जार है। आप देखोगे बिल्कुल एयरटाइट है, इसमें कुछ हवा आती है ना जाती है, ठीक है। अगर कोई चीज को आप एयरटाइट रखना चाहते हो तो बहुत ही अच्छा है, प्लस इससे लुक कितना अच्छा आता है। दूसरा, आपकी जगह इससे सेफ होती है। तीसरा, ये अलग अलग साइज में मिलते हैं और आप देख सकते हो जब इसमें आप कुछ भी सामान भर दोगे बिल्कुल मेसन जार जैसा लुक आता है। तो आप इसको फ्रिज में इजीली ऑर्गेनाइज करने के लिए रख सकते हो, बहुत ही सस्ते में है। जो भी मैं चीज आपको बता रही हूँ, अगर अमेजोन पे अवेलेबल है, मैं उनकी लिंक जरूर दे दूंगी आपके साथ में। अब जो इम्पोर्टेंट चीज होती है वेजिटेबल्स, जो वेजीज होते हैं, हम नॉर्मली जो है हफ्ते भर का स्टॉक जो है वो लेके रखते हैं। अगर आप नहीं रखते हो तो आपको ज्यादा ऑर्गेनाइजेशन में दिक्कत नहीं होगी, लेकिन जो लोग रखते हैं, जिनकी मार्केट सूर है, वो हफ्ते भर का लेके रख लेते हैं। तो आप ऐसे में अपने वेजिटेबल्स को कैसे स्टोर करोगे? सबसे पहले तो जब भी आप वेजिटेबल बाहर से लेकर आते हो उसको बिल्कुल क्लीन करके रख लीजिए। जैसे मैं आपको नीचे की बास्केट, जो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स की बास्केट होती है, क्रिस्पर जिसको कहते हैं, वहां पे आप जो भी फ्रेश वेजिटेबल्स रखना चाहते हो, फ्रूट्स रखना चाहते हो, वो रख सकते हो। टमेटोज हो गया, गाजर हो गई, ये सारी चीजें जो इजिली आइडेंटिफाई हो सके और जिसको आप आसानी से निकाल सको, वो मैं नीचे वेजिटेबल बास्केट्स में रखना प्रेफर करती हूँ।
उसके बाद में कुछ ऐसे वेजिटेबल्स होते हैं जिसको आप ऐसे ही खुला नहीं छोड़ सकते, जैसे हमारे लीफी वेजिटेबल्स होते हैं। तो जब भी आपको ऐसे लीफी वेजिटेबल्स लोगे, जैसे अगर आप पालक ले लो, अगर आप लोकल मार्केट से लोगे तो उसमें जो भी पहले खराब आपकी भाजी होगी, सब्जी होगी, उसको निकाल दीजिए, उसकी डंठल अगर कुछ सड़ी हुई होगी उसको निकाल दीजिए, और फिर उसको आप किचन टॉवेल आपकी किचन में और आपकी फ्रिज में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप अपने पास जरूर रखें। बहुत ही सस्ते मिल जाएगा, ये सारी चीजें आजकल बहुत सस्ती हो गई है ऑनलाइन, डीमार्ट सबके वजह से। ये जो है ये आपके सब्जियों को फ्रेश रखने में बहुत ही हेल्प करता है, ये एक्स्ट्रा मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेता है। इस तरह से आप पहले उसको एक्स्ट्रा मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर सकते हो, फिर उसको इस तरह से लपेट कर आप जिपलॉक बैग में रखें, डायरेक्टली ना रखें, इस तरह किचन टॉवल में रखकर अगर आप अपने सब्जियों को रखोगे तो ये कम से कम 1 हफ्ते के लिए फ्रेश रहेगी। ठीक है, जैसे अगर आप पुदीना ले रहे हो तो पुदीना के भी जो भी खराब पार्ट्स है उसको पूरा छाट लीजिए, पूरा क्लीन कर लीजिए, फिर उसको भी आप इस किचन टॉवल में डाल के अच्छे से इसका पहले मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लीजिए, फिर हल्के से इसी किचन टॉवल में इसको लपेट कर आप जिपलॉक बैग में रखें, इससे ये हफ्ते भर तक फ्रेश रहेगा। इसी तरह से आप कोरिएंडर को भी रख सकते हो, लेकिन ये जो धनिया पुदीना होता है ये हमारे डेली यूज में भी आते रहता है, तो इस वजह से हम लोग क्या करते हैं, धनिया, मिर्ची और पुदीना, कड़ी पत्ता, ये 4 चीजों का हम बॉक्स बना के रखते हैं। सेम तरीके की बॉक्स रखे चारों चीजों के लिए, बस छोटा बड़ा जैसे आपको रखना है उस तरह से रख सकते हो, इससे आपको आइडेंटिफाई करने में भी आसानी होगी और आपका फ्रिज भी क्लीन दिखेगा। कोथमीर यानी कि आपके धनिया को इसमें रखने से पहले अगेन आप अपना नीचे जो है वो किचन टॉवेल रख दीजिए उसके बेस में, फिर अपनी कोथमीर रखें। अगर बहुत ज्यादा आपकी धनिया है तो बीच में एक और एक टॉवेल रखें और उसके ऊपर आप अपनी जो फ्रेश आपका कोरिएंडर है यानी कि धनिया है उसको रख दीजिए। इससे आपकी जो धनिया है वो तकरीबन 1 हफ्ते के लिए बिल्कुल फ्रेश रहेगी और इसको आप डेली बेसिस पे यूज करके खत्म भी कर सकते हो। अब फ्रिज में हम जो भी वेजीज रखते हैं, जो भी चीज हमको फ्रिज में रखनी होती है उसको डायरेक्टली ऐसे स्टोर करने की जगह ये जो इस तरीके की पॉलिथीन बैग्स होती है इसमें रखने की जगह आप इनको मेसन जार में रखिएगा। ये रीयूजेबल है, आप इसको जितनी दफा चाहो वॉश करके रीयूज कर सकते हो। तो चाहे मेरे मटर हो या कॉर्न हो या ब्रेड क्रम्स हो या सेंग के दाने हो, कुछ भी हो, ऐसी चीजों को मैं इसमें रखना पसंद करती हूँ। और ये जरूरी नहीं है कि आप यहाँ पे रखें, आप इसको फ्रिज में रखें, आप इसको फ्रिज से बाहर अपने किचन में हर जगह रख सकते हो। बहुत ही काम की चीज है, इसको जरूर मंगा के आप यूज करें, आप बहुत डिफरेंस देख पाओगे अपने पैंट्री में और अपने फ्रिज में। इसमें ये ट्रांसपेरेंट है तो सी थ्रू है, तो आप देख सकते हो कि इसमें क्या सामान आपने रखा है जिसको आप आसानी से फिर निकाल के यूज कर सकते हो। ये सारे जो है ये बिल्कुल एयर टाइट है, इसमें एयर पासिंग जो है वो अलाउड नहीं है। लेकिन अगर कुछ चीजें ऐसी होती है जिसमें हम चाहते हैं कि थोड़ी बहुत एयर पास हो, बिल्कुल घुटन में ना रहे हमारे वेजिटेबल, तो उसके लिए इस तरीके के वेजिटेबल बैग्स आते हैं। ठीक है, ये भी बहुत सस्ते होते हैं, आपको लगेगा इतने सारे मटेरियल्स, इतने सारी चीजें, लेकिन गाइस ये बहुत सस्ते होते हैं। एक बार आपने लिया और आपको ये सालों साल चलते हैं बस। तो ये वेजिटेबल्स जैसे अगर आपने कुछ वेजीज कट करके रख लिए वो आप इसमें डाल सकते हो, कुछ चीजें जिसमें एयर पासिंग जरूरी है वो आप इसमें डाल के उसको स्टोर करके रख सकते हो। ऐसे बैग्स भी आपको मिलते हैं, इसको आप यूज कर सकते हो। अब वेजीज पे आते हैं, कुछ वेजिटेबल्स है जिसको हमने वेजिटेबल बास्केट में रख दिया, लेकिन कुछ है जिसको हम मिक्स करके नहीं रख सकते या फिर इतनी जगह नहीं होती है, अदरवाइज आपका वेजिटेबल बास्केट वो खुद एक मार्केट जैसा लगने लगेगा। तो इसीलिए कुछ वेजिटेबल्स को आप सेपरेट रखोगे तो अच्छा है, लेकिन उसको आप ऐसे ही ओपनली नहीं रखोगे। उसके लिए भी आप एक बास्केट रखें अपने फ्रिज में, एक बास्केट ऐसी रखें जो भी लूज वेजिटेबल्स जिसको आपको रखना है आप रख सकते हो। इससे आपके जो सारे वेजीज है वो एक जगह पे रहेगी, आपको लेने में भी आसानी होगी और आपका फ्रिज पे कितना ऐसे क्लीन और नीट एंड टाइडी दिखेगा। अगर कोई ऐसी सब्जी है जिसको आपने क्लीन कर लिया है या उसको आपने छिल कर रख दिया है तो उसको भी आप पॉलीथीन बैग में इधर उधर रखने की जगह आप उसको बॉक्स में रखें या जिपलॉक बैग्स में रखें। इस तरह के बॉक्स में भी आप अपने जो क्लीन किए गए जो छिले हुए वेजिटेबल्स होते हैं जिसको आप यूज करने वाले हो हाल फिलहाल में, उसको भी इस तरह के बॉक्स में रखें। कितना क्लीन लगता है, इससे आपका रेफ्रिजरेटर इसको यूज करने में भी आपके लिए बहुत ही आसानी होती है। इसके अलावा कुछ ऐसी सब्जियां हैं जो डबल या ट्रिपल है, आपने ज्यादा स्टॉक में रख ली है तो आप उसको ऐसे बॉक्स में, इस तरीके के बॉक्स में, कंटेनर्स में आप उसको पैक करके रख दीजिए कि इससे वो एयरटाइट भी रहे और जब आपको चाहिए होगा वो आप उसको आराम से निकाल के यूज कर सकते हो। रही बात बाकी के डेयरी प्रोडक्ट्स की जैसे दही वगैरह की, तो उसको भी आप मिट्टी के बर्तन में रख सकते हो या फिर आप उसको किसी अगेन कंटेनर में रख सकते हो। ये चीज आप गार्ड बांध लीजिए कि कोई भी चीज आपको ऐसे ही पैकेट में नहीं रखनी है, खुली नहीं रखनी है, पॉलीथीन बैग में नहीं रखनी है, सबका अपना अपना कंटेनर होना चाहिए और वो आपको इजीली आइडेंटिफाइबल भी होना चाहिए। बस कुछ ऐसी चीजें हैं जैसे चीज जैसे जो चीज होती है उसको आप ऐसे डायरेक्टली रख सकते हो क्योंकि वो खुद इतने अच्छे पैक में आती है कि उसको हम खोल के नहीं रख सकते। फ्रीजर में आप अपनी आइसक्रीम्स रख सकते हो तो वो डायरेक्टली आप ऐसे ही पैकेट्स में रख सकते हो आप चाहो तो। सारी जो रेडीमेड चीजें होती है ये खराब नहीं लगती, ये अच्छी दिखती है, आपके फ्रिज पे थोड़ा सा कलर्स भी ऐड कर देगी और आपके फ्रिज को खूबसूरत भी लगने में हेल्प करेगी।
लेकिन जो फ्रीजर में लोग रखते हैं वो चिकन, मटन, फिश, ये सारी चीजें रखकर जो मेस कर देते हैं फ्रिज को, वो आपको नहीं करना है। उसके लिए भी आपको इसी तरीके के कंटेनर्स यूज करने हैं। यस, अगर आप बहुत ज्यादा स्टॉक में रखते हो चिकन, मटन, जो भी आपको रखना है बहुत ज्यादा स्टॉक में रखते हो, जैसे हम भी स्टॉक में रखते हैं, लेकिन एक टाइम पे एट अ टाइम हम लोग जितना बनाते हैं उसकी क्वांटिटी को हम मेजर कर लेते हैं और फिर उसी साइज के कंटेनर्स में हम इसको रखते हैं। इस तरीके के प्लास्टिक बैग, जो पॉलीथीन बैग जो मार्केट में, लोकल मार्केट से आपको मिलते हैं, उसको आपको बिल्कुल नहीं रखना है आपकी फ्रिज, इससे बहुत गंदी लगेगी। प्लस स्पेस जो आपका खराब होगा, आपकी फ्रिज में जो घान होगा, जो मेस होगा ना, उसकी जिम्मेदार सिर्फ आप ही है। तो उसको क्लीन रखने के लिए भी उसकी जिम्मेदारी आपकी है। तो उसको आप इस तरीके के कंटेनर्स में निकाल के रखिए, जितना आपको एक वक्त के लिए रखता है उतना निकाल के आपने रख दिया और फिर जब आपको यूज करना है आपने यूज किया, निकाला और जो कंटेनर्स को धो दिया, फिर से आप उसको रीयूज कर सकते हो। इससे आपकी फ्रिज क्लीन भी लगेगी, आपका पैसा भी वेस्ट नहीं होगा। तो ये चीज आप कर सकते हो चिकन, मटन वगैरह के लिए भी। ये जो कंटेनर्स होते हैं ना, ये सबसे मेन पार्ट है आपके फ्रिज को ऑर्गेनाइज रखने के लिए। वैसे मेरे पास काफी सारा स्पेस है, लेकिन मैंने मेरी पुरानी फ्रिज को ही ज्यादा यूज किया है बताने के लिए, क्योंकि ज्यादातर लोगों के पास इस तरह की रेफ्रिजरेटर होते हैं। अब जैसे हम लोग फ्रिज में जो है वो पानी स्टोर नहीं करते, ठंडा पानी हमको जरूरत नहीं पड़ती है, इस वजह से हमको जो बॉटल्स की जगह होती है वो भी हमको मिल जाती है, ये सब सॉस वगैरह की बॉटल स्टोर करने के लिए। लेकिन अगर आप पानी वगैरह रखते हो तो ये जगह आपकी खप जाती होगी। हमारे पास ये जगह है तो हम इसको यूज कर रहे हैं। अगर आपके पास ये जगह नहीं है तो आप क्या कर सकते हो, इस तरीके के जो ट्रेज होते हैं इसको यूज कर सकते हो और इसमें आप कोई मोटी मोटी चीजें बिल्कुल ना रखे, पतली पतली चीजें अगर आप रखोगे, इस तरीके की बॉटल्स अगर आप रखोगे, इसको निकालने में, करने में और आपकी जगह जो है उसको प्रॉपर्ली यूटिलाइज करने में बहुत ज्यादा काम आएगी। अगर आपकी कोई मोटी बॉटल्स वगैरह है तो उसको आप यहाँ पे रख सकते हो। बॉटल्स रखने के बाद भी आपकी पीछे जगह बचती है, तो ऐसी चीजें जो अभी तक खुली नहीं है उसको आप पीछे रख सकते हो और फ्रंट में आप वो चीजें जो आप अभी फिलहाल यूज कर रहे हो वो वहां पे आप रख सकते हो। इससे आपकी पीछे की भी जगह यूज हो गई और आप फ्रंट में आपको जो यूज करना है, निकालना है, वो भी आप आसानी से एक्सेस कर पाओगे। अगर आप अपने फ्रिज में कुछ बेवरेजेस वगैरह रखते हो या कुछ ऐसी चीजें जैसे मिल्क शेक, स्मूदीज या कोल्ड ड्रिंक्स, ऐसी सारी चीजें रखते हो तो उनकी भी आपको एक सेपरेट जगह बनानी है। वैसे मेरे पास ये नॉक नॉक वाला है। ऐसी सारी चीजें रखने के लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल है। इसके लिए मुझे पूरे फ्रिज को ओपन करने की जरूरत नहीं है, बस 2 बार नॉक किया, जो सामने है मुझे दिख जाता है और अगर मुझे उसकी जरूरत होगी तो पूरा फ्रिज खोले बगैर ही मैं उसको एक्सेस कर सकती हूँ। अगर आप, जरूरी नहीं सबके पास ये फ्रिज होगा, तो आप जो है वो अपने ये फ्रिज में, नॉर्मल फ्रिज में भी ये चीजें कर सकते हो। इस तरीके की प्लास्टिक की बास्केट्स में आप इसको रख सकते हो ऑर्गेनाइज करके, जब भी आपको चाहिए आप यूज कर सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट जो चीजें अगर आपको बाहर रखनी है तो बाहर ही रखे। जैसे अगर कोई फ्रूट्स है तो सीधी सी बात है फ्रूट्स बास्केट्स में जाते हैं, अगर बचते हैं तो आप इस तरीके की बाहर बास्केट्स में रख सकते हो। अगर आपने फ्रूट्स को कट करके रखा है तो इस तरीके के ग्लास के कंटेनर्स या प्लास्टिक के ही सही, आप इस तरीके की कंटेनर्स में आप इसको रख सकते हो। ग्लास लो, प्लास्टिक लो, लेकिन ये आप रूल बना लो कि आपको इस तरह की कंटेनर्स चाहिए। आज ही जाओ, थोड़ी बहुत शॉपिंग, ज्यादा नहीं, 300, 400, 500 की आपकी शॉपिंग होगी, इससे ज्यादा बिल्कुल नहीं होगी, लेकिन इससे आपकी फ्रिज क्लीन और ऑर्गेनाइज रहेगी, सिर्फ एक बार के लिए नहीं, हमेशा के लिए, ट्रस्ट मी। तो वैसे कुछ सिंपल से रूल्स है जिसको आपको फॉलो करने, जिसमें टॉप मोस्ट है आपका माइक्रोवेव, जिसके वजह से आपका फ्रिज क्लीन रहेगा, और दूसरा है आपके कुछ ऐसे कंटेनर्स, स्पेशली स्क्वायर या रेक्टेंगुलर शेप के कंटेनर्स, जिससे आपकी फ्रिज की जगह भी सेव होगी, ऑर्गेनाइज भी लगेगी, क्लीन भी लगेगी और आपका जो मेस है वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, क्लटर जो है आपका वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। सो गाइस, ये थे मेरे कुछ टिप्स, ट्रिक्स और हैक्स, जिससे आपकी फ्रिज नहीं, आपकी लाइफ भी ऑर्गेनाइज हो जाएगी, इजी हो जाएगी, क्योंकि आपके फ्रिज में से सामान जो आसानी से निकलने लगेंगे और क्लीन रहेगी आपकी फ्रिज और आपको बहुत ज्यादा कॉम्प्लीमेंट्स मिलेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया गाइस तो थम्स अप दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसको प्लीज अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ जरूर शेयर करें, उनके भी फ्रिज को ऑर्गेनाइज रखने में उनकी हेल्प करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर टिक करें। मैं आपको मिलूंगी मेरे अगले वीडियो में से बहुत सारे हैक्स के साथ में, जो सिर्फ आपकी फ्रिज को नहीं, आपकी लाइफ को भी ऑर्गेनाइज रखेंगे और बहुत ही ज्यादा खूबसूरत बनाएंगे। चलिए मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।